बहुत से दूसरे मुमालिक की तरह स्पेन में भी कोरोना की आलमी वबा ने सियाहत की सनत को तबाह कर दिया है और इस वजह से होटलों की हाउस कीपर्स जिनमें से ज्यादातर तारकिन वतन हैं सबसे ज्यादा मुतासर हुई हैं होटल बंद हो जाने की वजह से हजारों खतान जो वहाँ काम करती थी आज सड़क पर आ गई है इस शोबे से ज्यादातर खात मुंसलिक हैं इन खुत में अक्सरियत उनकी है जो अपने खानदान की जिम्मेदारी उठाए हुए हैं हैं या बेवा है। हम ऐसे तबके की बात करते हैं जो कमज़ोर है स्पेन की हुकूमत ने उन कंपनियों के कारकुनों को माली मदद फराहम की है जिन्हें मजबूरन बंद करना पड़ा है लेकिन तीसरे फरीक के जरिए मुलाजमतों पर रखे जाने वाले कारकुनों को कोई इमदाद नहीं मिली और वो सख्त मसायब का शिकार है आउट होटल की सन्नत के लिए मुनाफ़ा बख्श है लेकिन तीसरे फरीक के जरिए मुलाजमत करने वाले अफरा अक्सर बुरे हालात और मुलाजमत की गैर मुस्कम सूरत हाल में रहते हैं लॉस कैलिस यूनियन की तरफ से तैयार करदा नई ऐप मजमू हालात को बेहतर बनाकर मजदूरों की मदद करना चाहती है सयाह सिर्फ रिहायश के मैार पर ही नहीं बल्कि मुलाज़मीन को दी जाने वाली सहूलतों के मैार पर भी होटल का इंतब कर सकते हैं हम तीसरे फरीक के जरिए उजरत पर रखने का एक कारोबारी फैसले के तौर पर हमेशा दिफा करेंगे ये उस माहे के तहत लाजमी नहीं जिसके लिए उन्होंने रिजर्वेशन प्लेटफॉर्म बनाया है क्योंकि हम इस प्लेटफॉर्म के जरिए होटल रिजर्व करने का ख़ैर मकदम करेंगे आर्जी मुलाजमतें फराम करने वाली एजेंसियां काम करने वालों पर दबाव डालकर ज्यादा से ज्यादा मुनाफा हासिल करने की कोशिश करती हैं। अगर मुलाज़मीन के पास कमरा साफ करने के लिए 10 मिनट के बजाय 35 मिनट हो तो कम फायदा होता है तो वो हमारे ये सब मसाइल हैं, क्योंकि हमारी कोई मुस्तकिल मुलाजमत नहीं है वो हमें गेंद की तरह एक जगह ऐसी दूसरी जगह मुंतकिल करते रहते हैं मैरियम 22 साल कबल जुनूबी अमरीका के मुल्क एक्वाडो से बार्सिलोना आई थी और अब होटल वर्कर्स यूनियन की क्यादत कर रही है इस ग्रुप ने नए रेजर्वेशन सेंटर का आगाज करने के लिए क्राउड फंडिंग के जरिए एक लाख चार हजार डॉलर जमा किए हैं इस मुहिम का मकसद इन लोगों तक पहुंचना है जिन पर होटलों के कारोबार का दारो मदार है यानी वो सार्फिन जो वहाँ ठहरने के लिए अदायगी करते हैं और बेहतर से बेहतर सहूलतों का मुतालबा करते हैं अगर होटल साफ़ सुथरा ना हो तो आप लोगों से वहाँ रिहायश की कीमत अदा करने की तो नहीं कर सकते नई रेजर्वेशन ऐप 2022 में दस्त्याब होगी मुंतजमी उम्मीद करते हैं कि उसके बाद जल्द ही होटल में काम करने वालों के हालात भी बेहतर होंगे